एवरीवन। सो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट द हार्ट साउंड्स। तो एट द एंड ऑफ दिस वीडियो हम लोग जो जो इसके नोट्स है जो मैंने अभी यहाँ पे जो आपको पढ़ाऊंगी उसके नोट्स जो है एट द एंड ऑफ दिस वीडियो में इसका स्क्रीनशॉट रख दूंगी। सो अभी टोटली फोकस ऑन द एक्सप्लेनेशन, नोट्स बनाने में खुद को डिस्ट्रैक्ट ना करें जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलती हूँ। ओके, तो पहले तो हार्ट साउंड्स, जो हार्ट साउंड्स होते हैं ना, क्या साउंड करते हैं। सो लब डब इज द हार्ट साउंड। ओके, जो इसमें लब होता है इट इज प्रोड्यूस्ड बाय द S1। जो S1 इट प्रोड्यूसेस द लब साउंड, हार्ट साउंड। ओके, अभी S1 प्रोड्यूस कब होता है? ये प्रोड्यूस होता है because of the closing of the atrioventricular valve after the atrium has pumped blood into the ventricle। जब ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल में आ जाएगा तो जो एट्रोवेंट्रिकुलर वाल है वो शट डाउन कर देंगे या फिर क्लोज हो जाएंगे, तो उसके कारण जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी वो होगी क्या? S1। ओके, अब जो नेक्स्ट हार्ट साउंड है वो है डब। ठीक है, अभी डब जो है मतलब कि S2, जो S2 साउंड है ये प्रोड्यूस कैसे होता है? इट इज प्रोड्यूस बिकॉज ऑफ द क्लोजिंग ऑफ द एओर्टिक एंड द पल्मोनरी वाल्व आफ्टर द वेंट्रिकल्स हैव इजेक्टेड द ब्लड। तो वेंट्रिकल्स में से ब्लड एओर्टिक या पल्मोनरी वाल्व में चला जाएगा, तब क्या होगा? ये जो एओर्टिक पल्मोनरी वाल्व होंगे, एओर्टिक एंड पल्मोनरी वाल्व, वो शट डाउन या फिर क्लोज हो जाएंगे, उसके कारण जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा दैट इज द S2। सो S1 और S2 आर नॉर्मल हार्ट साउंड्स। ओके, अब देखो S1 टू S2 का जो टाइम इंटरवल होता है वो कब होता है? जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं, राइट। सो S1 टू S2 इज कॉल्ड systole when the ventricles are contracting, and S2 to S1 time interval is when the ventricles are relaxing and the ventricle filling occurs। ventricles में blood fill हो रहा है तो उसे हम क्या बोलेंगे? diastole, और we can say the ventricles are relaxing, diastole। अब देखो ये है हार्ट का ये वेव साउंड्स। S1 और S2 के बीच में डिस्टेंस होता है वो कंपैरेटिवली कम होता है। S2 और S1 के जो बीच में डिस्टेंस होता है वो ज़्यादा होता है, मीन्स सिस्टोल। और ये क्या? डायस्टोल। S2 टू S1 इज डायस्टोल, S1 टू S2 इज सिस्टोल। सो सिस्टोल का जो टाइम इंटरवल है वो कंपैरेटिवली एज यू कैन सी कम होता है देन द डायस्टोल, S का और ये D का। ओके, अब बात करते हैं कि हम कौन कौन सी जगह से हार्ट साउंड्स को ऑस्कल्टेट करते हैं। ठीक है, तो बहुत कॉमनली एग्जाम्स में पूछा जाता है और ये पता होना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, इफ़ यू कैन सी क्लियरली, आई होप सो। ठीक है, तो देखो ये जो है राइट, ये राइट एरिया है और ये लेफ्ट एरिया। पहले तो इतना समझो, राइट है ये लेफ्ट है। राइट लेफ्ट में मोस्टली दिक्कत होती है क्योंकि जो ड्राइंग्स होती है उसमें ऑपोजिट हो जाता है थोड़ा। तो ये राइट है, ये लेफ्ट है। ठीक है, अब ये राइट में जो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस होगा ये है सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। तो राइट में सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस ये मैंने ए लिखा है। ठीक है, ए यहाँ पे भी लिख देती हूँ ए। तो सो राइट सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस है, वहाँ से हम उसको हम बोलते हैं एओर्टिक रीजन। उसको हम क्या बोलते हैं? एओर्टिक रीजन। इन चार एरियाज में हम हार्ट साउंड ऑस्कल्टेट करते हैं डिपेंडिंग, और इन चारों एरियाज के ऊपर बहुत सारे जो भी सिस्टोलिक और डायस्टोलिक मर्मर्स होंगे और जो भी रिगर्जिटेशन या स्टेनोसिस होगा उनके बेसिस पे हम इस लोकेशन के बेसिस पे डिफेक्ट्स भी होते हैं और यहाँ पे हम हार्ट साउंड्स जो मर्मर्स होती है वो भी हम लाइक सुनते हैं, ऑस्कल्टेट करते हैं। तो पहला क्या है? ए रीजन या फिर एओर्टिक रीजन, इट इज लोकेटेड इन द सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस। ठीक है, फिर है यहाँ पे पल्मोनरी रीजन। पल्मोनरी रीजन कहाँ होगा? ऑफ कोर्स लेफ्ट साइड में होगा। ये हार्ट के अकॉर्डिंग है। ठीक है, इसके पीछे क्या होगा? हमारा हार्ट होगा, राइट। उस हिसाब से रीजन्स रखे हैं। आर यू गेटिंग? सिंपल से रटने वाली चीज़ है ही नहीं। एओर्टिक रीजन यहाँ पे एओर्टा लाइक वहाँ पे होगा। पल्मोनरी रीजन यहाँ पे सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट साइड में होगा। फिर ट्राइकस्पिड एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया तो ये कहाँ पे होगा? फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होगा। और क्या है? माइट्रल एरिया, ये कहाँ पे होगा? मिड क्लेविकुलर रीजन इन द फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। सो ये डायग्राम जो है इंपॉर्टेंट है, ये आप समझ लोगे तो आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। और सिंपल से हार्ट के जहाँ पे हार्ट का जो जो लोकेशन है ना उस हिसाब से ऑस्कल्टेट करते हैं, क्योंकि हम बाहर से तो देख सकते हैं नहीं कि भाई हार्ट के यहाँ पे हार्ट का पोजीशन किधर है। तो इसलिए हम रिब्स को काउंट करके और उनके बीच का इंटरकोस्टल स्पेस को
फील करके हम क्या करते हैं, इंटरकोस्टल स्पेस पे हम हार्ट साउंड्स सुनते हैं। ठीक है, तो जब भी आप प्रैक्टिकली भी किसी का आपको हार्ट साउंड सुनना है और प्रैक्टिकल्स में होता भी है, तो आपको पहले तो कहाँ ढूंढना है, आपको सेकेंड रिब ढूंढना है, और सेकेंड रिब के नीचे क्या होगा, सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस होगा। तो वहाँ पे क्या होगा, हमारा स्टर्नम के बाजू में इन द राइट साइड क्या होगा, हमारा एओर्टिक रीजन, ऑपोजिट में क्या होगा, हमारा पल्मोनरी रीजन। फिर आपको काउंट करना है फोर्थ रिब, उसके नीचे क्या होगा, हमारा फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस। सिंपल है कि नहीं। फिर हम क्या करेंगे, उससे हम ट्राइकस्पिड एरिया को ऑस्कल्टेट करेंगे। फिर फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस इन द मिड क्लेविकुलर लाइन, वहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना माइट्रल एरिया जो है वो ऑस्कल्टेट करेंगे। ठीक है, सो ये डायग्राम और ये सब बहुत इंपॉर्टेंट। तो अब हम बहुत ही ब्रीफ में डिस्कस कर लेते हैं अबाउट द हार्ट मर्मर्स। हमने सिस्टोलिक और ये रिगर्जिटेशन, स्टेनोसिस हमने प्रीवियस वीडियोस में अच्छे से नोट्स के साथ डिस्कस किया है। सो यू कैन क्लिक ऑन द आई बटन, अगर आई बटन में मैंने लगा दिया है तो आप आई बटन में देख लेना, वरना प्लेलिस्ट में जाके आप सिंपल से देख सकते हो। ठीक है, तो पर्टिकुलरली रिगर्जिटेशन और स्टेनोसिस जो होता है उसमें हमें मर्मर्स और डिफरेंट टाइप्स ऑफ मर्मर्स लाइक सुनाई देते हैं। सो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल्स आप याद कर लो। सिस्टोलिक मर्मर हमें कौन से केस में सुनाई देगा, माइट्रल रिगर्जिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, एओर्टिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स। ठीक है, सो ये सब हमने पहले डिस्कस किया है। तो और इन जगहों पे जो मैंने रीजन्स लिखे हैं ना, इन जगहों पे आपको ऑस्कल्टेट करना है फॉर दिस, और सिंपल सा है। माइट्रल रिगर्जिटेशन हमें एम रीजन में करना होगा, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन टी रीजन में, एओर्टिक स्टेनोसिस ए में, पल्मोनरी स्टेनोसिस पी रीजन में। सो इन पर्टिकुलर रीजन्स में हमें ऑस्कल्टेट करना है। ठीक है, और जानना है, और उनका साउंड किस तरह से प्रोड्यूस होता है मैंने उस पिछली वीडियोज में डिस्कस किया है इसके बारे में डिटेल में। डायस्टोलिक मर्मर्स ये है, एओर्टिक रिगर्जिटेशन ये हमें लाइक ऑस्कल्टेट होगा, हर्ड सुनाई देगा, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, mitral stenosis and the tricuspid stenosis. So this was about the heart sounds. So I hope you found this video helpful. Thank you so much.